अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एक्सप्लोर एवरीथिंग। दोस्तों, हमेशा की तरह आज भी हम अरहम गुड फार्म के कुछ नगीने आपको दिखा रहे। हमने और एक वीडियो अपलोड किया है हमारे दूसरे वाले चैनल पे, गुड फार्म इंडिया वाले चैनल पे। दोस्तों, अगर वो किसी ने नहीं देखा तो एक बार ज़रूर देख लीजिए। बहुत ही एक्सट्रीम क्वालिटी में सोजत और मक्की चीना का कॉम्बिनेशन है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारे अपलोड करने से पहले ही ये सोल्ड आउट हो चुके थे जानवर, ये वाले भी और अपने दूसरे वाले चैनल पे जो अपलोड किए हैं वो भी। लेकिन गुड न्यूज़ ये है कि हमने अरहम भाई से, जिन्होंने ये ख़रीदा है, उनका नंबर लिया है। तो मैंने डिस्क्रिप्शन में दोस्तों नंबर दिया है, अगर किसी को इंटरेस्ट है तो उस नंबर पे आप कांटेक्ट कीजिए। दोनों भी वीडियो देखिए, ये वाला वीडियो भी और गुड फार्म इंडिया वाला वीडियो भी, और उसका स्क्रीनशॉट निकाल के आप ओनर को मैसेज कर सकते हैं कि देना है या नहीं देना है। तो दोस्तों, आप लोग बात कीजिए। माशाल्लाह बहुत ही प्यारी चीज़, बहुत ही खूबसूरत चीज़ है दोस्तों, दोनों भी। ठीक है दोस्तों, अल्लाह हाफ़िज़।